हेलो दोस्तों। आजकल गांव में क्या हो रहा, दो चार आदमी और मोहल्ले में मिलेंगे और वो हमेशा दूसरे की जॉब को लेके कि उसकी सैलरी इतनी होगी, उसकी सैलरी उतनी होगी, अरे नहीं उसकी सैलरी इतनी नहीं है, इस चीज़ को लेके बहस करते हैं। हमेशा दूसरों की लाइफ में इंटरफेयर रखते हैं। अरे अपनी लाइफ पे भी तो ध्यान दो यार। अपनी लाइफ पर कब ध्यान दोगे? अपने लिए कुछ करो ना। या दूसरे की सैलरी से तुम्हारे अकाउंट में आएगी क्या दूसरे की सैलरी? अरे उसकी जितनी सैलरी है तुम्हें उससे क्या मतलब? अपनी अपनी लाइफ पे ध्यान दो। अपने जॉब करने की कोशिश करो, अपना कमाने पे ध्यान दो।